ज़िले निर्मल के कड़ियम प्रोजेक्ट के 17 गेट्स खोल दिए गए। प्रोजेक्ट लबरेज। रियासत तेलंगाना निर्मल ज़िले के कड़म ज़ख़ीरे आब की सतह में गैर मामूली इजाफा दर्ज हुआ है। इस सूरत हाल में हुक्काम ने ज़ख़ीरे आब के 17 गेट्स खोलते हुए नशेबी इलाक़ों की सिमत तकरीबन 1,10,849 क्यूजिक्स फाजिल पानी को छोड़ा। कड़म प्रोजेक्ट के गेट्स खुलने के बायस बड़ी तादाद में सयाह उस मंजर को देखने के लिए जमा हो रहे हैं। कड़म प्रोजेक्ट के मुकाम पर पुलिस ने सख्त हिफाजती इंतजामात अंजाम दिए हैं ताकि किसी भी नागहानी सूरत हाल से बर वक्त निपटा जा सके। व्यूवर्स, हमारे फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पेज को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो, कमेंट्स और शेयर करना न भूलें ताकि फ्रीलांस जर्नलिज्म की फलाह व बखा को यकीनी बनाया जा सके।